एक लेटर लिए हैं जिसका नाम है वाई। वाई वाई एक कंसोनेंट है। क्यों है? तो इसके अंदर दो साउंड है। कंसोनेंट किसको कहते हैं? इसका अपना साउंड नहीं है, ये वावेल साउंड से साउंड होता है। वावेल साउंड माउथ का एक ऑर्गन दूसरे को नहीं छुएगा, कंसोनेंटल में छुएगा। तो हम देखते हैं यहाँ पे वाई के अंदर दो साउंड है। एक है वा छूता है, ई नहीं छुआ, तो वा कंसोनेंटल साउंड, ई वावेल साउंड। दोनों साउंड एक जगह हुआ, टगेदर हुआ तो एक कंसोनेंट बना। तो हम क्या सीखे? इन एवरी कंसोनेंट वी हैव टू साउंड्स एंड वी हैव टू मेक इट टगेदर। एक जगह करना है तो एक लेटर बनता है। तो वाई एक कंसोनेंट है, इसके एंड में एक वावेल साउंड है ई। ई बोलते समय माउथ का एक ऑर्गन दूसरे की मदद नहीं लिया, ये वावेल साउंड हुआ। और वा कंसोनेंटल साउंड, ई वावेल साउंड मिलकर बना वाई। तो वाई के एंड में लास्ट में ई साउंड है, ए नहीं है, इसको ध्यान देना। वाई वाई नहीं, वाई। क्लियर हो गया? वाई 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 के लास्ट में ई साउंड होता है। हमें कितना गलती का सामना करना पड़ता है देखिए। जैसे हम एक वर्ड लिए, आप इसमें और एक गेम कर सकते हैं। ऐसे वर्ड बोलिए जिसमें वावेल नहीं होगा। एक वर्ड हो गया माई, एम वाई, माई। माई ये दोनों कंसोनेंट है, वावेल नहीं है, ये एक वर्ड है, ये एक गेम हो गया। इस तरह बच्चे लिखेंगे बाय, ड्राई, क्राई, क्राई, फ्राई, फ्लाई, स्काई। चलेंगे। और एक चीज इसमें है कि इसके लास्ट लेटर जो है वो वाई है। अब हम साउंड को देखते हैं। ये तो हो गए सब कंसोनेंट है, वर्ड बन गए। एम वाई, एम वाई, माई, लास्ट में ई साउंड आया। ये ठीक है। अभी मैं और एक वर्ड आपको देखता हूं, देख लीजिए। बी वाई क्या पढ़ते हैं? बा ए। अच्छा, मेरा सवाल है, ये जो वाई है इसका नाम क्या वाई है? नहीं, इसका नाम वाई है। तो वाई बोल रहा है कि मेरा नाम वाई है। पर आप वर्ड में लेते समय कभी इसका नाम वाई करते हैं, कभी वाई करते हैं। जैसे यहाँ पे आ गया बी वाई, बा लास्ट साउंड ई होना चाहिए, पर आप बोलते हैं बाय। डी आर वाई, ड्रा, ई होना चाहिए, आप बोलते हैं ड्राई। टी आर वाई, ट्रा, ई होना चाहिए, आप बोलते हैं ट्राई। मेरा सवाल है, अगर ये बाय, ट्राई, ट्राई, ए लास्ट में आया तो एम वाई माए होना चाहिए। सोचिए, इसको माई क्यों कहते हैं? ना हम जो सुने वही बोले। तो याद रखना, बच्चों को जब सुनाएंगे आप, लिसनिंग स्किल पहला स्किल है। बच्चे जब सुनेंगे तो आप सही सुनाना, नहीं तो पूरी दुनिया गलत होती चली। इसको सुधारेगा कौन? हम सुधारेंगे, आप जैसे गुरुदेव सुधारेंगे। तो आपको मैं विनती करता हूँ, हर लेटर का सही आवाज, सही प्रोनाउंसिएशन निकाल कर बच्चों को बचपन में सुनाएंगे, नहीं तो फ्यूचर में कभी इसको सही नहीं कर पाएगा। जो सुनेगा वही बोलेगा। तो यहाँ पे पढ़ते हैं, इफ एनी वर्ड एंड्स विद वाई, द लास्ट साउंड शुड बी ई, नॉट ए ई, ऐसा नहीं, एक ही साउंड वाई, वाई के लास्ट में ई। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे एम वाई माई, बी वाई बाई, क्लियर हो? डी आर वाई ड्राई, टी आर वाई ड्राई, सी आर वाई क्राई, एफ आर वाई फ्राई, एफ एल वाई फ्लाई, एस के वाई स्काई। ये हो गए पिन वावेल के वर्ड। लास्ट में ई साउंड क्यों हुआ समझाइए। और कुछ पढ़ लेते हैं जिसमें वावेल हो, जैसे डी ए वाई जो यूज करते हैं आप। ये डे नहीं है, डे, लास्ट में ई होना। क्यों? वाई है लास्ट में। एस ए वाई जो
यूज करते हैं, एक दो में बता दो। से नहीं, सही, छोटी कर देना लास्ट में, सही, MAY, इसको ज्यादातर आप यूज करते हैं। ये मैं नहीं है, मोई नहीं है, ये मेई है। मेई, डेई, से, प्लेई, देखिए प्लेई। और एक वर्ड है जो अक्सर यूज करते हैं, THEY, ये दे नहीं, दे है, दे, लास्ट में शॉर्टी। तो आज हम सीखे 25th नंबर लेटर है इंग्लिश अल्फाबेट का, जिसका नाम वाई है। वाई एक कंसोनेंट है, इसके अंदर दो साउंड है। ये वावेल साउंड ई को लेकर साउंड होता है और ई साउंड इसके लास्ट में है, कहीं ए नहीं। तो आज हम सीखे कहीं भी वाई लेटर आए उसके लास्ट साउंड ई करेंगे, ए नहीं।